अपाचे 4V जो मैंने आपको अभी पीछे वीडियो में दिखाया है कि इंजन में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है और गाड़ी ज़्यादा नहीं चली हुई है। गाड़ी केवल 7000 किलोमीटर के आसपास चली हुई है। तो गाड़ी के इंजन में जो आवाज़ आ रही थी, मैंने मोबिल चेक किया, हेड के अंदर मोबिल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो क्या है कि इसके बहुत ज़्यादा टैपिट लूज़ है, बहुत ही ज़्यादा टैपिट लूज़ है। आप देख सकते हो कि कितनी ज़्यादा प्ले है। ये हमारा इंटेक वाला टैपिट ज़्यादा लूज़ है, दोनों के दोनों, और एग्जॉस्ट वाले इतने ज़्यादा लूज़ नहीं है। तो ये इस वजह से भी हो जाता है। कई बार क्या होता है कि कचरा फंस जाता है ऑयल के अंदर, तो ऑयल हमारा प्रॉपर पूरा नहीं पहुंच पाता है गाड़ी में ऊपर की तरफ। तो उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि हमारी गाड़ी गर्म होने के बाद हमारे टैपिट लूज़ पड़ जाते हैं। इस वजह से भी हमारी गाड़ी में आवाज़ आ जाती है। और मेरी लाइफ की पहली 4V है ये जिसके अंदर इस तरह की आवाज़ की प्रॉब्लम आई है, वरना आवाज़ आती नहीं है 4V के अंदर। अब मैं इसके टैपिट को सेट करूँगा। टैपिट को सेट करने के बाद मैं देखता हूँ कि गाड़ी में फिर भी आवाज़ आ रही है कि नहीं। केम रोकर मैंने इसके चेक किए हैं, तो केम रोकर मुझे सही नज़र आ रहे हैं। खोले तो मैंने नहीं है, टॉर्च मार के ऐसे ही देखे हैं तो कोई कटे हुए नहीं हैं। अब मैं इसके टैपिट को सेट करूँगा। टैपिट जो इसके सेट होंगे 0.6 दोनों साइड के उतने ही रहने हैं। 0.6 mm 0.6 mm इनलेट और इंटेक और एग्जॉस्ट दोनों उतने ही रहने हैं। तो ठीक है दोस्तों, मैं अब इसके टैपिट सेट करके टंकी वगैरह सब लगा के गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, फिर देखता हूँ इंजन में आवाज़ है कि नहीं है। तो दोस्तों ये मैंने गाड़ी के टैंक वगैरह बांध दिए, हेड कवर बांध दिया है। मैं गाड़ी को स्टार्ट करके देखता हूँ, इसे चाबी को ऑन करता हूँ और गाड़ी स्टार्ट करके देखता हूँ आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही गाड़ी में। तो गाड़ी में अभी भी आवाज़ बनी हुई है, लेकिन पहले से कम है आवाज़, पहले ज़्यादा थी आवाज़। अब इसका 100% मुझे केम रोकर चेंज करना पड़ेगा। केम रोकर के बेरिंग वगैरह इसके टूट चुके हैं। 100% केम रोकर के बेरिंग चेंज करने पड़ेंगे, समाधान इसका यही है। तो दोस्तों ये मैं इसका हेड की केम और रोकर दोनों निकाल चुका हूँ। दोबारा से टैंक वगैरह सारी चीज़ें उतारने के बाद आप देख सकते हो दोनों चीज़ें मैंने निकाल ली है इसकी। तो इसमें क्या है आप देख सकते हो, इसका हमारा रोकर टूटा हुआ है। रोकर के अंदर जो बेरिंग होता है वह टूटा हुआ है। इसके रूले आप देख सकते हो कि बारीक बारीक कणों में इसके टूटे हुए हैं। आवाज़ बिल्कुल भी गाड़ी की ख़त्म नहीं हो रही थी, कम ज़रूर हो गई थी आवाज़। और केम मेरी बिल्कुल ठीक है, केम में कोई निशान नहीं है, केम ख़राब नहीं हुई है। तो केम हमारी बिल्कुल ठीक है, लेकिन हमारे रोकर का बेरिंग टूट चुका है और वो भी हमारा इनलेट वाले का बेरिंग टूटा है। एग्जॉस्ट वाला हमारा वो भी ठीक है, एग्जॉस्ट वाले में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इसके दोनों रोकर चेंज करूँगा। रोकर इसका एक साइड का एक ही होता है, लेकिन टैपिट का जो सिस्टम होता है वो दो बना हुआ होता है। आप देख सकते हो इसका बेरिंग टूटने के बाद, और फिर इसके रूले निकले होंगे। रूले निकलने के बाद रूले आपस में जो पिन लगी हुई होती है टूट जाते हैं। ऑयल आप देख सकते हो, गाड़ी में ऑयल भी चढ़ रहा है, ऑयल पूरा आ रहा है गाड़ी के अंदर। तो इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपके साथ भी आए तो सबसे पहले आप हेड को ज़रूर चेक करें। 4V के हेड में ये चीज़ें ज़रूर चेक करें। अगर आपके टैपिट में ज़्यादा प्ले है तो 100% उसका बेरिंग टूट चुका होगा। मैंने अक्सर देखा है जिन गाड़ियों में रोकर के अंदर ये वाले बेरिंग लगे हुए होते हैं, रोले वाले बेरिंग, ये हमेशा इसी तरीके से टूट जाते हैं। मैंने काफ़ी गाड़ियों में देख चुका हूँ इस चीज़ को मैं। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट में ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों।